Hi guys, welcome to E-EduTalk. Today we are going to do the poem Rain on the Roof. So Rain on the Roof is the title of the poem. So in this poem we are going to read something about rain. बारिश के बारे में बात होगी और यहाँ पे ये इसलिए क्लियर है that this poem is about rain because here the title of the poem is Rain on the Roof. Okay, तो अब इस पोयम को स्टार्ट करने से पहले हम कुछ हमारा अपना पर्सपेक्टिव क्या है रेन के लिए, ठीक है, वो बात करते हैं। तो सबसे पहले रेन ज्यादातर लोगों को पसंद होता है ना। बहुत लोगों को नहीं भी पसंद होता है कि हाँ कीचड़ हो जाता है रास्ते में, ठीक है। लेकिन एक तो ये डिमेरिट है, एक ये फॉल्ट है कि हाँ कीचड़ हो गया, लेकिन फिर भी बारिश पसंद होती है, लोगों को बारिश पसंद आती है। जब बारिश होता है तो क्यों बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें गरम गरम पकौड़े खाने का मन करता है। कुछ ऐसे होते हैं जो कि बारिश में मतलब विंडो के पास बैठ के बारिश की बूंदों को देखना पसंद करते हैं। तो ये सारी चीजें हमारी अपनी अपनी है ना, सबकी अपनी अपनी पसंद। So in this poem, the title of the poem is Rain on the Roof. So this poem is something related to rain and the roof also, है ना। तो बारिश और रूफ दोनों का है। तो घर में रूफ क्या होता है? छत। हमारे घर की जो छत होती है उसे रूफ बोलते हैं। तो जो रेन ड्रॉप्स है वो हमारे रूफ पे जब गिरेंगे तो वो कुछ साउंड भी तो प्रोड्यूस करते हैं ना। तो ये पोयम उससे रिलेटेड है। ओके, सो लेट्स सी who is the poet of this poem. Coate Skinner. Coate Skinner is the poet of this poem, and he was born on November 24, 1826, and he died in January 25, 1904. Okay, he was an American lawyer, politician, journalist, and poet who wrote Rain on the Roof. He was not only poet, ये सिर्फ एक पोएट ही नहीं थे, बट ऑल्सो लॉयर, पॉलिटिशियन, जर्नलिस्ट, ये सारी चीजें है ना। एंड he wrote Rain on the Roof. He wrote poetry and his verses were collected in Kuka and other poems and lyrics of the ideal and the real. Of his verses, The Rain on the Roof, which was set to music, was the most popular, and he died in Ohio in 1904. The Rain on the Roof is the famous poem, कह सकते हैं, है ना। ये इनका पॉपुलर पोयम था, रेन ऑन द रूफ। नाउ let's before you read, just see this. When the sky is covered with dark cloud and it starts raining, have you ever listened to the patter of soft rain on the roof? है ना, रेन ऑन द रूफ। जब ड्रॉप्स जो है, वाटर ड्रॉप्स, रेन ड्रॉप्स जब हमारे रूफ पे आते हैं तो कुछ साउंड तो आता है ना, और हमें वो साउंड सुनने में अच्छा भी लगता है जब बारिश हो रही है, ठीक है। एक तो बारिश होती है, सुबह सुबह बारिश होगी, स्कूल जाना है ना, और पता चल जाता है अच्छा बारिश हो रही है, आवाज आती है छत पे से या फिर विंडो से, जब पानी गिरते रहता है तो रेन ड्रॉप्स गिरते रहते हैं तो आवाज आती है, तो अंदर अंदर बहुत ज्यादा खुशी हो जाती है कि चलो आज स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, है ना। तो इस तरीके से हमें पता चलेगा कि हाँ बारिश हो रही है, रेन ड्रॉप्स उसके साउंड को सुन के हमें पता चल जाता है कि हाँ बारिश हो रही है, अंदर में ही खुशी हो गई, अरे चलो स्कूल नहीं जाना, आज घर में बैठेंगे मस्ती करेंगे। ओके, तो हियर when the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of the soft rain on the roof? अब बारिश होने से पहले स्काई में कैसा होता है, वो पूरे डार्क क्लाउड से फिल हो जाता है ना, पूरे डार्क क्लाउड से कवर्ड हो जाता है स्काई, एंड इट स्टार्ट्स रेनिंग, एंड आफ्टर दैट इट स्टार्ट्स रेनिंग। एंड जब वो रेनिंग होता है तो वो जो रेन ड्रॉप्स जो गिरते हैं हमारे रूफ पे, उसका साउंड आता है, वो हम सभी सुने हैं, है ना। तो यहाँ पे यही क्वेश्चन, दैट हैव यू एवर लिसन टू द पैटर ऑफ रेन ड्रॉप्स ऑन द रूफ। हियर पैटर इज द साउंड, पैटर वर्ड इज यूज्ड फॉर द साउंड ऑफ रेन ड्रॉप्स। जो रेन ड्रॉप्स का जो साउंड है उसके लिए पैटर वर्ड का यूज किया गया है। सो what thoughts flashed through your mind as you heard this melody of nature? So this is the melody of nature ना, this is not a man-made melody. ये कोई man-made music तो था नहीं, है ना। ये तो नेचर ये म्यूजिक बना रहा है, हमारे घर के रूफ पे रेन ड्रॉप्स आ रहे हैं और उससे साउंड आ रहा है और वो साउंड सुनने में अच्छा लगता है, और ये साउंड सुन के हमारे माइंड में बहुत सारी चीजें आ जाती है ना, एकदम हैप्पी मूड हो जाता है। सबसे पहले तो अगर स्टूडेंट्स को देखो तो स्कूल नहीं जाना, अगर स्कूल जाने वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए तो यही होता है ना कि हाँ चलो आज तो स्कूल की छुट्टी,
है ना, अंदर ही अंदर खुशी, स्कूल की छुट्टी हो गई। जो बड़े हुए वो सोचते हैं कि चलो बारिश हो रही है, आज कुछ पकौड़े वकौड़े खाते हैं, या फिर घर के विंडो के पास बैठ के बारिश का मजा लेते हैं। ये चीजें होती हैं। तो ये मेलेडी ऑफ नेचर, इससे ह्यूमन बीइंग के अंदर हैप्पीनेस आता है। ओके, तो रीड द पोएम टू फाइंड आउट व्हाट द पोएम ड्रीम्ड ऑफ व्हाइल लिसनिंग टू द रेन। अब इस पोएम को पढ़ के हमें ये देखना है कि पोइट के अंदर क्या फीलिंग्स आती है। ऐसे नॉर्मल ह्यूमन बींग्स जो भी चीजें थी वो हमने डिस्कस कर लिया कि हमें अगर बारिश हम देखते हैं तो हमारे अंदर क्या फीलिंग आती है। अगर एक फार्मर देखेगा कि हाँ बारिश आ रही है, अगर उसके क्रॉप्स को वाटर की जरूरत है तो वो बहुत खुश होगा, है ना, वो बहुत खुश होगा कि हाँ चलो बारिश आ गई। लेकिन अब यहाँ पे पोइट क्या सोचते हैं, जब बारिश आती है, जब रेन ड्रॉप्स आते हैं तो पोइट को कैसा फील होता है। Okay, so here we are going to see this. Let's start this poem. When the humid shadows hover over all the starry spheres. When the humid shadow, here humid means something which is full of moisture. जहाँ पे moisture ज़्यादा हो, rich in moisture. Okay, तो humid shadows, here humid shadows is used for clouds. Okay, shadows is used for clouds. And hover, to move around something. Hover means to move around something. तो जब वो जो clouds है जो कि बहुत moisture contain किए हुए हैं अपने अंदर, उनके अंदर full of moisture है, और वो क्या कर रहे हैं, they are moving around something, है ना, they are moving around over all the starry spheres, over all the starry spheres. अब वो move कहाँ कर रहे हैं, starry spheres में है. Starry spheres is used for the sky which is full of stars. ऐसा स्काई जो कि पूरे स्टार्स से भरा हुआ हो. ओके, तो ह्यूमिड शैडोज इज यूज फॉर क्लाउड्स विच इज फुल ऑफ मॉइस्चर, जिसमें पूरे एकदम पानी भरा हुआ होता है. ठीक है, मीन्स ऐसा है कि अब बारिश बहुत जोर से आने वाली है. तो वैसे क्लाउड्स क्या कर रहे हैं, पूरे स्टेरी स्फेयर्स में, मीन्स जहाँ पे स्टार्स है जिस स्काई में, पूरे में वो मूव कर रहे हैं. And the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. And the melancholy darkness, melancholy means sad. और ये जो sad darkness है, अब स्टार्स है पूरे, ठीक है, स्टार्स अगर क्लाउड्स है, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, स्टार्स को कवर्ड कर देंगे, है ना, हमारे स्काई में जो स्टार्स है उसे तो कवर्ड कर देंगे, तो पूरे जगह पे क्या हो जाएगा, डार्कनेस हो जाएगा. सो हियर, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. और यहाँ पे पोइट क्या बोले कि और ये जो डार्कनेस है, ये जो सैड डार्कनेस है, ये क्या करेगा, धीरे धीरे रोने लगता है. इन रेनी टीयर्स, जो बारिश, जब बारिश स्टार्ट होगी तो उसे पोइट क्या बोल रहे हैं कि ये जो डार्कनेस है, जो सैड है, ठीक है, जो सैड डार्कनेस है, वो क्या कर रहा है, धीरे धीरे रोना स्टार्ट कर देता है. ठीक है, so here when the humid shadows hover over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, means पूरा स्काई जो है क्या है, क्लाउड से भरा हुआ है, और उस क्लाउड्स में बहुत ही ज्यादा मॉइस्चर है, मीन्स वो बहुत ही ज्यादा वाटर को लिए हुए है, और इतना ज्यादा डार्कनेस हो जाता है. और डार्कनेस को यहाँ पे पोएट ने सैड बताया है. और जब वो रोता है तो जो टीयर्स है वो कौन है, वो टीयर्स रेन ड्रॉप्स है. Okay, now what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. अब यहाँ पे पोइट को क्या क्या पसंद है, बारिश के टाइम में पोइट को क्या पसंद है. पोइट क्या बोले, that what a bliss to press the pillow. Bliss means happiness, है ना, means here poet likes to press the pillow. जब बारिश हो रही है तो वो मतलब सोना पसंद करेंगे ऑफ अ कॉटेज चैम्बर बेड, अपने बेडरूम में, अपने बेड पे वो सोना पसंद करते हैं. एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, और फिर वहां पे वो लेट कर क्या पसंद कर रहे हैं, सुनना, टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, जो बारिश की बूंदे जो गिर रही हैं, ठीक है, उसके जो साउंड है, पैटर इज यूज्ड फॉर द साउंड which is sound of raindrops falling. ठीक है, जो रेनड्रॉप्स जो फॉल कर रहे हैं उससे जो साउंड निकल रहा है, जो रेनड्रॉप्स हमारे रूफ पे फॉल करते हैं उससे जो साउंड निकलता है, उसके लिए पैटर वर्ड का यूज किया गया है. ओके, तो पोएट उसे सुनना पसंद करते हैं. और यहाँ पे एक और चीज क्या है,
and lie listening to the patter of the soft rain overhead. वो रेन जो है वो कहाँ पे आ रहा है? ओवरहेड. ऑफ कोर्स ओवरहेड होगा. क्यों? क्योंकि रूफ कहाँ होता है? हेड के ऊपर ना. और रेन ड्रॉप्स कहाँ पे गिरेंगे? रूफ पे गिरेंगे. तो रेन ड्रॉप्स भी ओवरहेड गिरे. ठीक है. और फिर उससे जो साउंड आया उस साउंड के लिए जो वर्ड यूज किया गया, पैटर यूज किया गया. मीन्स हियर पोएट लाइक्स टू स्लीप. पोएट लाइक्स टू स्लीप in his bedroom and also like to listen the sound of rain. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart. Every tinkle on the shingles. Tinkle. Tinkle is short or lighting ringing sound. जब हल्का सा, ठीक है, एकदम लाइट में जो रिंगिंग साउंड होता है उसके लिए जो वर्ड यूज किया गया है टिंकल. ओके. On the shingles. Shingles means here you can say that this part is shingles, means rectangular wooden tiles used on roofs. ठीक है. जो rectangular wooden tiles होते हैं जो कि रूफ पे यूज किए जाते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? shingles बोलते हैं. ठीक है. Has an echo in the heart. और जब पोइट जो वो साउंड सुनते हैं तो वो ऐसा लगता है कि हाँ वो साउंड मीन्स उनके अंदर एकदम रिपीट हो रहा है. Poet likes to listen the sound. And the thousand dreamy fancies into busy being start. और ये साउंड सुन के उनके अंदर बहुत सारे ड्रीम्स, बहुत सारी फैंसीज उनके अंदर आना स्टार्ट हो जाती है. ठीक है. into busy being start. Here busy being is used for the poet. You can say that busy being is used for the poet or ह्यूमन बीइंग. तो जब भी ऐसा होता है कि रेन ड्रॉप्स आ रहे हैं, ठीक है, शिंगल्स पे उसका साउंड आ रहा है और वो उसके अंदर इको फॉर्म कर रहा है, मीन्स रिपीट होते जा रहा है, उसके माइंड में वही साउंड चल रहा है, मीन्स ही लाइक्स दैट साउंड. ओके. तो जब वो साउंड उसे पसंद आता है तो बहुत सारी ड्रीम्स, बहुत सारी फैंसीज है जो कि उनके अंदर आना स्टार्ट हो जाते हैं. And a thousand recollections weave their air threads into woof. And a thousand recollections. और बहुत सारी चीजें याद आती है उन्हें. ठीक है. बहुत सारी चीजें याद आ जाती है जो कि एकदम weave their air threads into woof. What is woof? Woof means weft. The thread woven across the looms means thread को wove करके एक जगह पे जो किया जाता है loom में. ठीक है. तो उसे हम woof बोलते हैं. तो यहाँ पे बोला जा रहा है जिस तरीके से बहुत सारे जो थ्रेड्स है उन्हें वीव किया जाता है, सेम बहुत सारे रिकलेक्शन, वो बहुत सारी अपनी यादें रिकलेक्ट करते हैं. 1000 रिकलेक्शंस एक साथ सामने आती है. ठीक है. कलेक्ट होकर के. एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ. जैसे ही वो ये चीज सुनते हैं, पैटर सुनते हैं, रेन ड्रॉप्स का जो पैटर है, रेन ड्रॉप्स का जो साउंड है वो सुनते हैं, तो उनके अंदर बहुत सारी उनकी पुरानी यादें और फैंसीज, ड्रीम्स, सारी चीजें सामने आ जाती हैं. Now in memory comes my mother. अब बहुत सारी चीजें आई, वो बहुत सारी चीजों को रिकलेक्ट करते हैं, लेकिन अब उनके सामने एक कैसी चीज आ रही है, that in his memory his mother comes. ठीक है. उनकी मदर आ जाती है. Here the poet is sleeping. ठीक है. ये सो रहे हैं और इनके अंदर क्या है, एक मेमोरी आती है. और किसकी मेमोरी आती है? उनके मदर की मेमोरी आती है. Because at that time his mother was not with his. ठीक है. उनकी मदर जो थी वो उनके साथ नहीं थी. तो नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर. अब उनके मेमोरी में कौन आ रही है? तो उनकी मदर आ रही है. एज सी यूज्ड इन इयर्स अगोन. ठीक है. जैसा कि वो पहले किया करती थी. एज सी यूज्ड इन इयर्स अगोन टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स और शी लेफ्ट देम टिल द डॉन. मीन्स यहाँ पे ही वो स्लीपिंग. ठीक है. वो सो रहे थे. ठीक है. और उनके मेमोरी में उनकी मदर आती है. और जैसा कि वो पहले करती थी कि जब ये सोते थे तो वो इन्हें छोड़ देती थी सोते हुए, है ना. सी लेफ्ट हिम. वो इन्हें छोड़ देती थी सोते हुए. वो ये देखती थी कि नहीं, ये डार्लिंग वर्ड इज यूज फॉर द पोएट. ठीक है. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स. हियर द डार्लिंग ड्रीमर्स इज पोएट. ये डार्लिंग ड्रीमर्स पोएट हैं. ठीक है. एंड शी लेफ्ट देम टिल द डॉन. और ये उन्हें डे ब्रेक तक सोने देती थी. ठीक है. मीन्स उन्हें पूरी नींद लेने देती थी कि हाँ ये अच्छे से अपनी नींद को पूरा करे. ओके. मीन्स उनकी जो मदर थी वो हमारी मदर की तरह नहीं थी कि उन्हें जल्दी उठाने के लिए, है ना, जल्दी उठो, ऐसा कुछ नहीं करती थी. वो उन्हें सोने देती थी.
Oh, I feel her fond look on me as I list to this refrain, which is placed upon the singles by the patter of the rain. But now the poet उन्हें मिस कर रहे हैं, द पोइट इज मिसिंग हर, है ना। पोइट अपनी मदर को याद कर रहे हैं, वो अपनी मदर को मिस कर रहे हैं। वो बोलते हैं ओह आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, और उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे वो उनकी तरफ देख रही है। एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, और जैसा कि वो लिस्ट, हियर लिस्ट इज यूज्ड फॉर लिसन, ओके, लिस्ट इज यूज्ड फॉर लिसन, and the refrain is a repeated part of a song or a poem. Hear the sound of rain. यहाँ पे ये रिफ्रेन क्या है, साउंड ऑफ रेन है। तो जैसे वो सुनते हैं, वो साउंड ऑफ रेन को, जो पैटर साउंड है उसे बार बार सुन रहे हैं, ठीक है। तो उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे उनकी मदर आ गई है और उनकी मदर उन्हें देख रही है। विच इज प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन। और ये कहाँ पे, ये जो साउंड जो रिपीट हो रहा है, ये कहाँ पे हो रहा है, उस सिंगल्स पे हो रहा है, उस रेक्टेंगुलर ब्लॉक पीस पे हो रहा है जो कि रूफ पे है, बाय द पैटर ऑफ द रेन। So in this poem, the poet is missing her mother, is missing his mother, sorry. वो अपनी मदर को मिस कर रहे थे, है ना। उन्हें बारिश के टाइम में पसंद है कि हाँ वो अपने बेडरूम में सोए, ठीक है। लेकिन जब वो सोते हैं तो वो ड्रीम करते हैं, और ड्रीम में उन्हें क्या लगता है कि जो मदर उन्हें पहले छोड़ के जा चुकी है, मीन्स शी वॉज नो मोर, वो अभी नहीं रही, ठीक है। तो वो उनके ड्रीम में आती है और वो फिर उन्हें वैसे ही सोने देती है जैसे कि वो पहले सोने देती थी। जब वो एक पहले सोते थे तो वो उन्हें डे ब्रेक से पहले नहीं उठाती थी, है ना। यहाँ पे डार्लिंग ड्रीमर्स, पोइट ने खुद को रिप्रेजेंट किया डार्लिंग ड्रीमर्स से, कि वो डार्लिंग ड्रीमर्स को छोड़ देती थी सोने के लिए, है ना। तो यहाँ पे पोइट सेम थिंग, वो अपनी मदर को याद कर रहे हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि डेट उनकी मदर फिर से वापस आई है और वो उन्हें देख रही है। ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, है ना। उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो उनकी तरफ देख रही है। और वो ऐसा क्यों हो रहा है उनके साथ, क्योंकि ये जो बारिश है, ठीक है, ड्यू टू दिस रेन, ये बारिश उन्हें उनकी मदर की याद दिलाती है। सो दैट्स ऑल, थैंक यू।